أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلونا معا خلونا معا يعلمنا يجرينا ينورنا للقرآن ساتوں آسمانوں اور زمین اور ان کے درمیان جو کچھ ہے وہ سب اللہ کے تصدیق کرتا ہے. وَإِن مِن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ اور جو کوئی بھی چیز ہے وہ سب کی سب اللہ کی تصدیق کرتی ہے کے ساتھ. وَلَٰكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَفْقَهُ لیکن تم ان کی تصدیق قرآن مجید میں یہ بات کہہ دی گئی. ہم قرآن مجید کو اللہ کا کلام مانتے ہیں, لہذا ہم پر یہ ماننا لازم ہے کہ ہاں واقعی ایسی کوئی تسبیح ہے جو ہم نہیں سمجھ سکتے. انہ کان حلیما غفورا, بے شک اللہ تعالیٰ بہت تحمل والا بخشنے والا ہے. وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَّسْتُورًا, اور جب اے نبی آپ قرآن پڑھتے ہیں تو ہم نے آپ کے اور ان لوگوں کے درمیان, ان لوگوں کے درمیان جو آخرت کو نہیں مانتے, ایک ہڈن حجاب, پردہ جو ہے وہ رکھ دیا ہے کہ وہ آپ کی باتوں کو نہیں سمجھ سکتے. وَجَعَلْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَن يَفْقَهُوهُ, اور ہم نے ان کے دلوں پر پردہ ڈال دیا ہے کہ وہ اس کو سمجھ نہ سکیں. وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا, اور ان کے کانوں میں بوجھ ہے. وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَحْدَهُ وَلَّوْا عَلَىٰ أَدْبَارِهِمْ نُفُورًا, اور جب تم قرآن مجید میں سے اللہ تعالیٰ کا توحید کے ساتھ وحدت کے ساتھ ذکر کرتے ہو تو وہ اپنی پیٹ پھیر کر بھاگ جاتے ہیں. نَحْنُ عَلَمُ بِمَا يَسْتَمِعُونَ بِهِ اِذْ يَسْتَمِعُونَ إِلَيْكَ وَإِذْ هُمْ نَجْوَى اِذْ يَقُولُ الظَّالِمُونَ إِن تَتَّبِعُونَ إِلَّا رَجُلًا مَسْحُورًا. ہم خوب جانتے ہیں کہ وہ جس مقصد کے لیے سنتے ہیں, اِذْ يَسْتَمِعُونَ إِلَيْكَ, جب وہ آپ کو بہت کان لگا کر سن رہے ہوتے ہیں. وَإِذْ نَجْوَى, اور جب وہ باہمی مشورے کر رہے ہوتے ہیں. اِذْ يَقُولُ الظَّالِمُونَ اِن تَتَّبِعُونَ إِلَّا رَجُلًا مَسْحُورًا, اور اس وقت بھی جب یہ ظالم کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ شخص تو جادو زدہ ہے, جادو کا مارا ہوا ہے. انظر کیف ضربوا لك الامثال, اب کوئی بات جو ہے وہ تک کی وہ نہیں کرتے, یعنی جو منہ میں آیا, جو اعتراض اٹھا, کبھی ایک خیال جو ہے وہ ظاہر کر دیا, کبھی نقطہ دوسرا نقطہ اٹھا دیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول ماننے سے انکار کرنے سے. کبھی کہا اس پر جنوں کا سایہ ہے, کبھی کہا کہ یہ جادوگر ہے, اور یہاں جو کہی جا رہی ہے بات اس مقام پر کہی جا رہی ہے کہ یہ جادو زدہ ہے. انظر کیف ضربوا لك الامثال, دیکھو تمہارے لیے یہ کیسے فکرے بناتے ہیں, کیسی مثالیں چست کرتے ہیں.
فضلوا فلا يستطيعون سبيلا, بس یہ بہکے ہوئے ہیں بس کبھی راہ نہیں پائیں گے. وقالوا اور کہتے ہیں اذا كنا عظاما ورفاتا, کیا جب ہم ہڈیاں ہو جائیں گے اور چورا چورا ہو جائیں گے, آئنا لبابوسون خلقا جدیدا, تو کیا پھر ہم نئے سرے سے پیدا کیے جائیں گے. قل کونوا حجارۃ او حدیدا, کہو کہ تم پتھر بن جاؤ یا لوہا بن جاؤ. او خلقا مما یکبر فی صدورکم, یا تمہارے دل میں اس سے بھی کوئی سخت چیز آئے وہ بن جاؤ. فسیقولون من یعیدنا, اب کہیں گے کہ کون لوٹا کے لائے گا ہمیں. قل الذی فطرکم اول مرہ, تو کہو کہ وہی جس نے تمہیں پہلے پیدا کیا تھا نئے سرے سے. فسینغدون الیک رؤوسہم, پھر اب وہ مٹکائیں گے تمہاری طرف اپنے سر. ویقولون, اور کہیں گے متا ہو, تو پھر کب ہوگا. یہ ٹپیکل جو بحث کا ایک انداز ہے کہ جب کارنر ہو جاؤ تو فوراً پینترا بدل کے دوسرا نقطہ اٹھا دو, پھر وہاں کارنر ہو گئے تو پھر ادھر کی بات کہہ دی. قل عسا یکون قریبا, ان سے کہو کیا عجب کہ یہ قریب ہی ہو. یوم یدعوکم, جس دن وہ تمہیں بلائے گا. فتستجیبون بحمدہ وتظنون ان لبثتم الا قلیلا, جب وہ تمہیں بلائے گا تو تم اس کی حمد کرتے ہوئے چلے آؤ گے اور یوں گمان کرو گے جیسے تم تھوڑی ہی دیر ٹھہرے ہو. وقل عبادی یقول التی ہی احسن, اور کہہ دو میرے بندوں کو کہ بات وہی کہیں جو سب سے اچھی ہو. ان الشیطان ینزغ بینہم, یقیناً شیطان ان کے درمیان جھڑپ کرواتا ہے. ان الشیطان کان للانسان عدو و مبینہ, یقیناً شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے. ربکم عالم بکم, تمہارا رب تمہیں خوب جانتا ہے. این یشا یرحمکم او این یشا یعذبکم, اگر وہ چاہے تو تمہیں تم پر رحم فرمائے اور اگر چاہے تو تمہیں سزا دے. وما ارسلناک علیہم وکیلا, اور اے نبی ہم نے آپ کو ان پر کوئی ایڈمنسٹریٹر مقرر نہیں کیا. وربک عالم بمن فی السماوات والارض, اور تیرا رب خوب جانتا ہے جو کوئی بھی بستا ہے, جو کوئی بھی ہے آسمانوں اور زمین میں. وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَىٰ بَعْضٍ وَآتَيْنَا دَاوُودَ زَبُورًا, اور ہم نے فضیلت دی ہے پیغمبروں کو ایک دوسرے پر, اور داوود کو ہم نے زبور عطا فرمائی. قُلِ ادْعُوا الَّذِينَ زَعَمْتُم مِّن دُونِهِ فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ عَنْكُمْ وَلَا تَحْوِيلًا, کہہ دو پکارو جن کو تم سمجھتے ہو اللہ کے سوا کہ وہ کوئی اختیار رکھتے ہیں کہ وہ کھول دیں تمہاری تکلیف کو یا بدل دیں تمہارے معاملات کو. اولئک الذین یدعون یبتغون الی ربہم الوسیلۃ ایہم اقرب ویرجون رحمتہ ویخافون عذابہ, یہ لوگ جن کو یہ پکارتے ہیں وہ تو خود ڈھونڈتے ہیں اپنے رب کا قرب حاصل کرنے کا کوئی ذریعہ, کہ ایہم اقرب, کہ ان میں سے کون نزدیک تر ہے. ویرجون رحمتہ, اور وہ اللہ کی رحمت کے امیدوار ہیں. ویخافون عذابہ, اور اللہ کے عذاب سے ڈرتے ہیں. وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا نَحْنُ مُهْلِكُوهَا قَبْلَ يَوْمِ الْقِيَامَةِ أَوْ مُعَذِّبُوهَا عَذَابًا شَدِيدًا, اور کوئی بستی ایسی نہیں ہے جس کو ہم نے ہلاک کیا ہو, ہم جس کو ہم ہلاک کریں قیامت سے پہلے. او معذبوها عذاباً شدیداً, یا ہم اس کو شدید عذاب سے دوچار کریں. کان ذالک فی الکتاب مستورہ, مگر یہ سب کچھ ایک ڈاکیومنٹ کے اندر تحریر شدہ ہے. وما منانا ان نرسل بالآیات الا ان کذب بها الاولون, اور ہم نے موقوف کی نشانیاں, روک دی نشانیاں ان کے لیے, اس لیے الا ان کذب بها الاولون, کہ پہلوں نے انہیں جھٹلایا ہے. وآتینا ثمود الناقۃ مبصرۃ فظلموا بها, اور ہم نے قوم ثمود کو اونٹنی ان کے سمجھانے کے لیے, ان کو دکھانے کے لیے عطا کی, لیکن انہوں نے اس پر زیادتی کی. وما نرسل بالآیات الا تخویفا, وما نرسل بالآیات الا تخویفا, اور ہم پیغمبروں کو بھیجتے ہیں مگر ڈرانے کے لیے, خبردار کرنے کے لیے. آگے جا کر یہ مضمون, یہ بھی تمہید بن رہی ہے اس مضمون کی جو ہم سورہ انعام میں پڑھ کے آئے ہیں, کہ جس میں بڑے زور دے کر جو ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے تقاضے کیے گئے تھے کہ آپ یہ نشانی دکھائیں, یہ نشانی دکھائیں, یا پھر یہ دکھا دیں, یا پھر یہ دکھا دیں. اور اب وہ باتیں جو ہیں یہاں پر باقاعدہ ون بائی ون آگے جا کے کوٹ کی جائیں گی.
अब ये उसके लिए तमहीद बांधी जा रही है कि अल्लाह ताला पहले निशानियां दिखाता रहा है और किसने मान के दिया, उल्टा मानने की बजाय उन्होंने वो निशानी जो वाज़े तौर पर दिखाई थी कौम समूद को ऊँटनी, उन्होंने उस पर ज्यादती की और उसकी अगली टांगे काट डाली। वमा नुरसिलु बिल आयाति इल्ला तख़्वीफ़ा वइज़ कुलना लका इन रब्बका अहाता बिन्नास, और जब हमने तुमसे कहा ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन रब्बका अहाता बिन्नास के तेरा रब लोगों का इहाता किए हुए है, लोगों को घेरे हुए है, वमा जअलना रुय अल्लती अरैना का इल्ला फितनतल लिन्नास व शजरतल मलऊनत फिल कुरान, और वो जो हमने तुम्हें दिखाया था इसलिए कि हम जांचें लोगों को, और ऐसे ही वो दरख्त जिस पर फिटकार है कुरान मजीद के अंदर, थोर का दरख्त जो जहन्नम के अंदर उगेगा और जो खुराक बनेगा अहले जहन्नम की, वो भी क्या था, वो लोगों की आजमाइश के लिए था। वनुखविफुहुम फमा यजीदुहुम, बस हम उन्हें डराते हैं लेकिन फमा यजीदुहुम इल्ला तुग्यानन कबीरा, वो शरारत और तुग्यानी और बगावत में और ज़्यादा आगे निकल जाते हैं। वइज़ कुलना लिल मलाइकति इस्जुदू लि आदम फसजदू इल्ला इब्लीस, और जब हमने कहा फरिश्तों से आदम को सजदा करो तो उन सब ने सजदा किया सिवाय इब्लीस के, काला कहने लगा अ अस्जुदु लिमन खलक़्ता तीना, क्या मैं सजदा करूं उसको जिसको तूने मिट्टी से पैदा किया। काला अराइता का हादल लजी करम तालैया, भला देख तो ये शख्स जिसको तूने मुझसे बढ़ा दिया है, लई नखरतनी इला यौमिल क़ियामती लाहता निकन्ना ज़ुर्रियतहु इल्ला कलीला, तो अगर तू मुझे क़ियामत तक ढील दे देगा ऐ अल्लाह तो मैं उसकी औलाद में से सिवाय चंद के सबको घेर लूंगा। काला अल्लाह ने फरमाया इज़हब फमन तबिअका मिन्हुम फइन्ना जहन्नमा जज़ाउकुम जज़ाअ मौफूरा, कि जा सुन ले जो भी तेरी पैरवी करेगा इनमें से तो मैं जहन्नम को बना दूंगा तुम सब की पूरी पूरी जज़ा, पूरा पूरा बदला। वस्तफ़िज मन इस्तताअ मिन्हुम बिसौतिका व अजलिब अलैहिम बिखैलिका व रजलिका व शारिकहुम फिल अम्वाली वल औलादी वइदहुम, और घबरा ले उनको उनमें से जिसको भी तू घबरा सकता है, यानी परेशान करके और जज्बात को उभार कर जिसको भी अपने पीछे लगा सकता है लगा ले, बिसौते का अपनी आवाज से, और ले आ उन पर अपने सवार और प्यादे यानी अपनी सारी फौजें जो हैं वो लेकर इंसानों पर हमला आवर हो। वह शारिकहुम फिल अम्वाले वला औलादी वईदहुम, और उन्हें शरीक कर दे माल और औलाद में, और उन्हें झूठे वादे दे। वमा यईदुहुम शैतान इल्ला गुरूरा, और शैतान तो सिर्फ झूठे वादे ही करता है। इन्ना इबादी लैसा लका अलैहिम सुल्तान, बेशक मेरे बंदों पर तुम्हें कोई इख्तियार हासिल नहीं होगा। वकफा बिरब्बिका वकीला, और तेरा रब काफ़ी है कारसाज। रब्बुकुमुल्लज़ी युज़्जी लकुमुल फुल्का फिल बहरि लितबतगू मिन फज़लिही, तेरा रब तो वो है जो चलाता है तुम्हारे लिए दरिया में कश्ती ताकि तुम उसके फजल को तलाश करो। इन्नहु काना बिकुम रहीमा, यकीनन वो तुम्हारे साथ बहुत मेहरबान है। वइज़ा मस्सकुमुद्दुर्रु फिल बहरि, और जब तुम्हें समुंदर में कोई आफत आती है, दल्ला मन तदऊना इल्ला इयाहु, तो खो जाते हैं तुमसे वो जिनको तुम पुकारते हो सिवाय अल्लाह के, यानी सिर्फ उस वक्त तो अल्लाह तुम्हें याद आ जाता है। फलम्मा नज्जाकुम इलल बर्री अअरदतुम, और जब वो तुम्हें निजात दे देता है उस तूफान से और ले आता है खुशकी में अमन के साथ, तो फिर तुम फिर जाते हो। वकाना इंसानो कफूरा, और इंसान बड़ा नाशुकरा है। अफा अमिन तुम अई यकसिफा बिकुम बिकुम जानिब अल बर्री, तो क्या तुम निश्चिंत हो गए हो इससे कि अल्लाह तुम्हें खुश्की के किसी किनारे पर ही धंसा दे, औ युरसिल अलैकुम हासिबन, या तुम पर पत्थरों की बारिश बरसा दे। सुम्मा ला तजिदु लकुम वकीला,
और फिर तुम अपने लिए कोई कारसाज न पाओ। अम अमिन तुम, क्या तुम्हें कोई खौफ नहीं है, तुम बेखौफ हो गए हो, अई युईदकुम फीह तारतन उखरा, कि वो तुम्हें फिर कभी ले जाए समुंदर में, फयुरसिल अलैकुम कासिफन, और फिर भेजे तुम पर एक सख्त झोंका, मिनर रियाही मिर्री मिनर रीही, हवा का, फयुग्रिकुम बिमा कफरतुम, और फिर तुम्हें डबो दे क्योंकि तुमने नाशुकरी की, सुमला तजिदुलकुम अलैना बिही तबिया, और फिर ना पाओ तुम अपनी तरफ से हम पर उसका कोई बाजपुस करने वाला। वलकद करमना बनी आदमा, और हमने आदम की औलाद को इज्जत अता फरमाई, व हमल्ला हम फिल बर्रे वल बहर, और हमने उन्हें उठाया समुंदर में और खुश्की में, वरज़क़नाहु मिनत तय्यिबात, और हमने उन्हें पाक चीज़ों में से रिज़्क़ अता फरमाया, वफ़द्दलनाहु अला कसीरिन मिम्मा खलक़ना तफ़दीला, और अपनी मखलूकात में से हमने बहुत सो पर उन्हें फजीलत अता फरमाई। यौम नदू कुल्ला उनासिम बे इमामिहिम, जिस दिन हर इंसानों के हर ग्रोह को हम उनके सरदारों के साथ कॉल करेंगे, फमन ऊतिया किताबहु बियमीनिही, तो जिसको भी दिया जाएगा उसका आमालनामा उसके दाहिने हाथ में, यानी इज्जत इकराम के साथ, फौलाइका यकरऊना किताबहुम, तो वो अपना आमालनामा पढ़ेंगे, वला युज़लमूना फतीला, और धागे बराबर भी उन पर कोई ज्यादती नहीं होगी। वमन काना फी हाजी आमा, अलबत्ता जो इस मौका पर यानी आमालनामे को पढ़ने में अंधा होगा, फहुवा फिल आखिरत आमा, तो वो आखिरत में अंधा ही रहेगा, वह अदल्लु सबीला, और वो बहुत दूर भटक चुका है सिराते मुस्तकीम से। वह इन कादू लयफ्तिनूना कानिल्लज़ी औहैना इलैका लितफ्तरिया अलैना गैरहु व इज़ल्ला तख़ज़ूका खलीला, और ये लोग चाहते हैं कि वो तुम्हें भटका दें उस चीज़ से, फेर दें उस चीज़ से जो हमने तेरी तरफ ए नबी वही की है, ताकि तू हमारे ऊपर झूठ बांधे, गैरहू अदर देन व्हाट वी हैव रिवील्ड, जो हमने वही किया उसके अलावा कोई और हमारी तरफ मंसूब कर दे, वज़ल्लत तख़ज़ू का खलीला, और फिर वो तुम्हें अपना दोस्त बना ले। मैंने अर्ज किया था ना कि मज़मून अब वो आ रहा है कि जिसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर प्रेशर आएगा, तो एक तो था प्रेशर के जी ये निशानी लाओ ये निशानी लाओ ये निशानी लाओ ये निशानी लाओ, दूसरा क्या था कि कुछ ना कुछ तो तुम कॉम्प्रोमाइज करो, ऐसे तो काम नहीं चला करते, कुछ ना कुछ कॉम्प्रोमाइज, कुछ गिव एंड टेक, हम तुम्हारी मानेंगे कुछ तुम भी हमारी तो मानो। और खास तौर पर वो आयात जिनमें अल्लाह ताला की तौहीद का तज़किरा और बुतों की नफी होती थी, यानी कुछ तो हथौला रखो ना, यानी तुम जो इन पर हमारे बुतों पर हमारे खुदाओं पर इतनी तनकीद करते हो, कम से कम ये तो छोड़ो। ये है असल में वो मजमून जो यहां पर आ रहा है। फिर पढ़ रहा हूं आयत, बड़ी अहम आयत है, वइन कादू लयफ्तिनूनका अनल्लज़ी औहैना इलैका लितफ्तरिया अलैना गैरहु, और ये तो चाहते हैं कि वो तुम्हें फिसला दें उससे कि जो हमने ए नबी तुम्हारी तरफ वही किया है, ताकि तू उसके अलावा कोई और चीज घड़कर हमारी तरफ मंसूब कर दे, वइज़ल्लत तख़ज़ू का खलीला, और फिर वो तुम्हें अपना दोस्त बना लें। बड़ी सख्त आयत है, जरा गौर से पढ़िएगा, वलौला अनसबतना का लकद के ततरकन इलैहिम शैयन क़लीला, और अगर ए नबी हम तुम्हारे दिल को जमाए ना रखते, हम तुम्हारे कदमों को तुम्हें साबित कदम न रखते, तो कुछ ना कुछ तो तुम उनकी तरफ माइल हो ही जाते। असल में ये सब चीजें जो हैं ये जमीनी हकायक हैं कि इंसान बहरहाल दिल ही तो है ना संगो खिश्त, तो इंसान जो है जब प्रेशर में आता है और उसके सामने कोई काम होता है करने के लिए कि जो उसने अचीव करना है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिम्मे लगाया गया है कि तुमने अल्लाह के दीन को इस सरजमीन पर गालिब करना है, अगर तो ये असाइनमेंट ना होती तो आप मक्का छोड़ते कहीं और चले जाते, वो जगह वहां तंग हो जाती और चले जाते, वहां तंग हो जाते कहीं और चले जाते, रहना भी यही है, काम भी यही करना है,
और इसी सरजमीन पर अल्लाह के दीन का झंडा भी लहराना है। और जब तक ये सरदार जो हैं वो मौजूद हैं उस वक्त तक उस कबायली निज़ाम के अंदर आप कुछ भी अचीव नहीं कर सकते। लिहाजा अब उनकी तरफ से प्रेशर है, और वो सरदार जो थे वो सारे एक नहीं थे, कुछ उनमें थे वो नंगे सिपाही थे अबू जहल जैसे, जो बिल्कुल कुछ सुनने के लिए आपको आपकी ज़बान से तैयार नहीं थे, और कुछ जो थे वो मीठे जहर थे वलीद बिन मुगीरा जैसे, कि वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी मुलाकातें करते रहते थे। और जब पीछे जिक्र आया है कि ये कान लगाकर सुन रहे होते हैं, ये वो शख्स था कि जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़माने मुबारक से कुरान मजीद छुप छुप कर सुना करता था। उसे कहा गया ना कि अल्लाह को मालूम है कि वो क्यों सुन रहे हैं, और ये वक्तन फ़वक्तन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात भी करता था, और ये वो मशवरे शख्स था जो मशवरे दिया करता था कि आप भी तो बहुत ज़्यादा रिजिड हैं, एते भी कुरान गैर आज़ा, या तो कोई और कुरान ले आए आप, और बदल हो, या इसमें कुछ अमेंडमेंट करें। इसके होते हुए आपकी कुरैश के साथ सुलह नहीं हो सकती और आप कुछ भी अचीव नहीं कर सकते, जितना मर्जी आप जोर लगा रहे। अब ये उसकी बैकग्राउंड में सारा जवाब है जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दिलवाया जा रहा है कि ये आपसे ये तकाजा कर रहे हैं। अब देखना, अगर हम तुम्हें साबित कदम न रखते लकद कितना तरकन इलैहिम, तो तुम उनकी तरफ कुछ झुकने लग जाते, शैयन कलीला थोड़े से। मतलब क्या हुआ कि अल्लाह ताला की खसूसी हिफाजत के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल मायल नहीं हुए, जबकि मैं और आप अगर अल्लाह ताला हमारी हिफाजत न करेगा तो हम इस दाम में फंस कर अपनी सारी मंजिल जो है वो खोटी कर लेंगे। अब पूरी 1400 साल तारीख में देख लें, अब भी जो कुछ हो रहा है, दीन की जितनी मेहनतें हो रही हैं, कोशिशें हो रही हैं, तो आप गौर से देखेंगे तो आपको यही मालूम होगा कि बस कहीं ना कहीं आकर वो तहरीकें, वो जमातें या उनकी लीडरशिप जो है वो इस चक्कर के अंदर, इस दाम के अंदर आकर फंस गई, और फिर उन्होंने अपनी मंजिल जो है वो खोटी कर ली। इज़ल अज़बना का ज़ेफ़ल हयाति व ज़ेफ़ल ममाति, उसी के कंटिन्यूशन में है, यानी इन दैट केस व इज़ल अज़बना का ज़ेफ़ल हयाति व ज़ेफ़ल ममाति, तो इन दैट केस अगर ऐसा होता आप उनकी तरफ मायल होते तो हम जरूर आपको मजा चकाते, दुगना दुनियावी जिंदगी में भी और दुगना मरने में भी। सुमला तजिदुलका अलैना नसीरा, और फिर तुम्हें हमसे बचाने के लिए कोई मददगार भी न मिलता। वैन कादू, मुझे मैंने कहा था ना कि पोते के सामने बाप को डांट पड़े तो पोता जो है बड़ी ऑकवर्ड पोजीशन में आ जाएगा, लेकिन बाप के लिए, दादा के लिए क्या है, वो बेटा है, और बाप को भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती कि पोते का दादा जो है उसका तो बाप है। तो अल्लाह ताला जो है वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अज़राए शफकत भी कलाम फरमाता है, और जैसे बाप जो है वो बच्चे को ट्रेन करने के लिए, उसको आदाब सिखाने के लिए बाज़ औक़ात सख्त ज़बान भी इस्तेमाल करता है, वो कतन जो है उसका मतलब उसको डिसोन करना नहीं होता, बल्कि बच्चे की तरबियत होती है और उसको आने वाले हालात के लिए और ज्यादा तैयार करना होता है। वइन कादू, और ये तो चाहते हैं, यस्तफिज़ूना का मिनल अर्ज़ कि तुम्हें जमीन में से परेशान करके निकाल दें, ली युखरिजू का मिनहा, तुम्हें परेशान करें और फिर इसमें से निकाल दें, वइज़ल्ला यलबसूना खिलाफका इल्ला कलीला, और अगर ऐसा हुआ तो फिर ये भी इस जमीन में कम ही ठहर सकेंगे। सुन्नत मन कद अरसलना कबलका मिन रुसुलिना, और यही हमारा तरीका रहा है, अल्लाह का तरीका रहा है तुमसे पहले रसूलों के सिलसिले में जिनको हमने भेजा, वला तजिदु लिसुन्नतिना तहवीला, और तुम हमारी तरीके में, हमारी प्रैक्टिस में कोई अल्टरेशन नहीं पाओगे। अकीम सलात लिदुलूक शम्स इला गसक लैल व कुरान अल-फज्र, नमाज कायम कर सूरज के ढलने से रात के अंधेरे तक। अब सूरज का ढलना यानी दोपहर का वक्त जो है वहां से सूरज ढलना शुरू होता है ना, और उसके बाद ताबड़तोड़ नमाजें आती हैं, यानी दिन की जो पांच फर्ज नमाजें हैं उनमें से एक फजर जो है वो पहले है और बाकी सारी जो है वो ये हैं।
नमाज कायम कर, लिदलू की शम्स इला गसक लैल और रात के अंधेरे तक, व कुरान अल फज्र और फजर के वक्त कुरान का पढ़ना, इन्ना कुरान अल फज्र काना मशहूदा, बेशक फजर का कुरान पढ़ना जो है उसकी गवाही दी जाती है, फरिश्तों की ड्यूटी के चेंज होने का वो वक्त होता है और उसकी गवाही दी जाती है। वमिन लैली फतहज्जद बिही और रात को भी जाग कुरान के साथ, यानी तहज्जद का भी जो असल है वो नमाज के अंदर कुरान मजीद की तलावत है, जैसे सूरह मुज़म्मिल में आपको मिलेगा कि खड़े हो जाओ रात को, इल्ला कलीला एक्सेप्ट अ लिटिल ऑफ इट, निस्फ़हु आधी रात, या उससे कुछ कम कर लो या उससे कुछ ज्यादा कर लो, वरतिल कुरान तरतीला और कुरान मजीद को मेलोडियस आवाज में और ठहर ठहर कर पढ़ो। नाफिला तल्लक ये तुम्हारे लिए इन एडिशन है, यानी हमारे लिए तहज्जुद जो है वो नफल है लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तहज्जुद क्या थी, फर्ज थी, तो ये इन एडिशन है फॉर यू। असा यबअसका रब्बुका मकामा महमूदा, क्या जब तुम्हारा रब तुम्हें मकाम महमूद पर फायज फरमाए। वक़ुल रब्बि अदखिलनी मुदखला सिदकिन व अखरिजनी मुखरज सिदकिन, यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तो वो बाकायदा फर्ज थी और बाद में भी जो भी उम्मत की क़यादत के मकाम पर फायज हों उन्हें अपने ऊपर इसको लाजिम समझना चाहिए, फर्ज तो नहीं कहा जा सकता लेकिन बहरहाल उन्हें उसका एहतमाम करना चाहिए, तभी अल्लाह ताला जो है उनको साबित कदम रखेगा। वो जो पिछली बार आए थे ना, अल्लाह ताला की खास मेहरबानी अगर तुम पर ना होती, अल्लाह तुम्हें साबित कदम ना रखता तो तुम भी उनकी तरफ झुक जाते। वक़ुल रब्बी अदखिलनी मुदखला सिदकिन व अखरिजनी मुखरज सिदकिन वजअलनी मिन लदुनका सुल्ताना नसीरा, और कहो कि ऐ मेरे रब मुझे दाखिल कर सच्चाई का दाखिल करना और मुझे निकाल सच्चाई का निकलना, और मुझे अपने पास से हुकूमत की मदद अता फरमा। ये आया मुबारका है गालिबन जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत मदीना की इजाजत दी गई थी। वकुल जाल हक्कु वज़हक़ल बातिल, अब ये बातें बातें हो रही है मक्के में लेकिन उस वक्त कहा जा रहा है कि ऐलान करो, वजाल हक्कुल वकुल जाल हक्कु वज़हक़ल बातिल, और कह दो हक आ गया और बातिल नाबूद हो गया। इन्नल बातिल काना ज़हूका, यकीनन बातिल है ही नाबूद होने वाला, उसका कोई उसका वजूद खत्म होने वाला है। वनुनज़िलु मिनल कुरान मा हुवा शिफाउन व रहमतुन लिलमुमिनीना वला यज़ीदुज़ ज़ालिमीना इल्ला खसारा। ये नोट कीजिए कि लफ्ज़े कुरान पूरे कुरान मजीद में 60 प्लस मरतबा आया है, 65 मरतबा गालिबन, उनमें से 11 मरतबा इसी सूरत में आया है सूरह बनी इसराइल में, यानी करीब करीब आप देखिए कितना बार बार इसका जिक्र जो है वो आएगा इस सूरत में कि वनुनज़िलु मिनल कुरान मा हुवा शिफाउन व रहमतुन लिलमुमिनीन, और हम उतारते हैं कुरान में से जो शिफा है यानी बीमारियों को दूर करने वाला है इंसान के कल्बी, व रहमतुन लिलमुमिनीन और अहले ईमान के लिए ये बायस रहमत है। वला यज़ीदुज़ ज़ालिमीना इल्ला खसारा, लेकिन ज़ालिमों को इससे नुकसान ही में इजाफा होता है। वैदा अनामना अल इंसानी आरादा वना बिजानिबी, और जब हम इंसान पर को कोई आराम पहुंचाते हैं उसको नेमत से नवाजते हैं तो ये आरादा मुंह फेरता है, वना बिजानिबी और अपना पहलू बचाता है। ये आकड़ का अंदाज जो है ना, यूं करके किसी चीज को लिफ्ट ना कराने का जो अंदाज है कि ये अल्लाह ताला के सामने जो है उसका एहसान मानने की बजाय अवॉइड करता है अल्लाह ताला के एहसान को मानने से। वैज़ा मस्सहु शर्रु काना यऊसा, और जब हम उसे कोई तकलीफ पहुंचाते हैं तो मायूस होकर रह जाता है। कुल कुल्लु यामलु अला शाकिलतिही, कह दो कि हर शख्स अपनी शाकिला के मुताबिक एक्ट करता है, काम करता है। शाकिला जो है ये गालिबन अंग्रेजी का लफ्ज़ जो शेकल्स है बेड़ियाँ, वो इसी से माखूज मालूम होता है कि हर शख्स जो है वो एक खास सांचे में अल्लाह ताला ने जकड़ के भेजा है। उस सांचे में इंसान के अंदर के जो मिजाज और कमजोरियां उनको भी दखल है, और जो मुआशरे के प्रेशर्स होते हैं उनको भी दखल होता है। किसी शख्स को अल्लाह ताला ने अच्छे हालात में पैदा किया है,
उसका मुहासबा सख्त होगा, बुरे हालात में पैदा किया है तो उसका मुहासबा नरम होगा। इसी तरह किसी को अल्लाह ताला ने जहीन बनाया है, किसी को कुन जहन बनाया है, कोई चीज़ जो है कोई शख्स जो है वो बात को जल्दी समझ लेता है उसका मुहासबा सख्त होगा, और कोई शख्स जो है उसकी अल्लाह ताला ने साख्ती ऐसी बनाई है कि मोटे दिमाग में को गल जल्दी होते पल्ले नहीं पहनती। अब उसका जनरल मिजाज चूंकि ऐसा है लिहाजा दीन की बात भी ही इज मोर लाइकली टू अंडरस्टैंड इट लेट, लिहाजा अल्लाह ताला हिसाब जब लेगा तो उस शाकिला के मुताबिक लेगा। हर अल्लाह ताला को खूब मालूम है कि कौन अब इनकार कर रहा है हट धर्मी की बुनियाद पर और कौन इनकार कर रहा है अभी ना समझने की बुनियाद पर। ये सब बातें क्या हैं, ये अल्लाह को मालूम है, ये शाकिला भी अल्लाह ने बनाए हैं और मुहासबा करने वाला हिसाब लेने वाला भी अल्लाह ताला खुद है। बहुत खूबसूरत आयत है, कुल कुल्लु यामलु अला शाकिलतिही फरब्बुकुम आलम बिमन हुवा अहदा सबीला, पस तेरे रब को खूब मालूम है कि कौन ज्यादा हिदायत याफ्ता है। वह यसलून का निर्रू, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरैश ने बनी इसराइल की शय पर तीन सवाल पूछे। एक तो वो सवाल था ना जिसका हम पहले पढ़ चुके हैं कि ये बनी इसराइल मिस्र में पहुंचे कैसे थे, उसका तो पूरी सूरत नाजिल करके जवाब दे दिया। तीन अब छोटे छोटे सवाल थे, एक खालिस रिलीजियस सवाल था ये रू क्या है, और दूसरे जो है वो तारीखी सवाल थे यानी बनी इसराइल की तारीख से मुतालिक थे और कुरैश को उसके बारे में को खास इल्म नहीं था। तो पहला सवाल आ रहा है यसालूना का, वह यसालूना का अनिर रूह, और आपसे रूह के बारे में पूछते हैं। कुल रूह मिन अम्री रब्बी, कह दो कि रूह मेरे रब के अम्र में से है, और अम्र कई दफा आ चुका, इन्नमा इजा कदा अम्रन, के जब अल्लाह ताला अम्र का फैसला करता है अन यकूल लहु कुन फयकून तो उससे कहता है हो जा एंड देयर इट इज, वो फौरन हो जाता है। तो यसलूना का रूह कुल रूह मिन अम्र रब्बी, कह दो कि रूह मेरे रब के अम्र में से है, और जो भी ये अम्र है कुन फयकून इसका कोई प्रोसेस नहीं होता और ना ही इसमें टाइम लगता है, लिहाजा इसको एक्सप्लेन करना वो मुमकिन ही नहीं है। कुल रूह मिन अम्र रब्बी वमा उती तुम मिनल इल्म इल्ला कलीला, और तुम्हें थोड़ा ही इल्म दिया गया है। वला इनशेना लनज़हबन्ना बिल्लज़ी औहैना इलैका, और अगर हम चाहें तो ले जाएं उस चीज को जो हमने तुम्हारी तरफ वही की है ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सुम्मा ला तजिदु लका बिही अलैना वकीला, और फिर तुम हमारे मुकाबले में कोई वकील न पाओ जो हमसे आकर वो चीज दोबारा आके ले जाए। इल्ला रहमतम मिन रब्बिक, मगर तेरे रब की मेहरबानी, न फजलहु काना अलैका कबीरा, और तुझ पर तेरे रब का फजल तो बहुत बड़ा है। कुल लैनी तमातिल इंसु वल जिन्नु अला यातू बिमिस्ल हाज़ल कुरान, कहो कि अगर तमाम इंसान और जिन इकट्ठे हो जाएं इस पर कि वो ले आए मिस्ल हाज़ल कुरान, इस कुरान जैसा कोई और कुरान, ला यातू नबी मिस्ल ही, तो हरगिज न ला सकेंगे। वलौ काना बादुहुम लिबादिन ज़हीरा, खा वो सब के सब एक दूसरे की मदद के लिए इकट्ठे हो जाए। वलकद सर्रफना लिन्नासिफी हाज़ल कुरान, और ये चैलेंज जो है ये पहला चैलेंज है। उसके बाद सूरह हिजर में हम देख चुके हैं सूरह हूद में कि वो दूसरा चैलेंज था, अच्छा चलो पूरा कुरान नहीं ला सकते तो 10 सूरतें ले आओ, और फिर सूरह बकरा में हम पढ़ के आए हैं कि अगर तुम्हें शक है उस चीज़ के बारे में, उस कलाम के बारे में जो हम अपने बंदे पर नाजिल कर रहे हैं, फातूब भी सूरत में मिसले ही, तो फिर उस जैसी खा एक ही सूरत ले आओ। और 1450 साल से ये चैलेंज मौजूद है लेकिन अभी तक किसी को इस चैलेंज को कबूल करने की जरूरत नहीं हुई, और यह कुरान मजीद का एजाज है, उसकी मोजज़ाना एक तासीर है। वलकद सर्रफना लिन्नासिफी हाज़ल कुरान मिन कुल्ली मसल, और हमने फेर फेर कर लोगों के लिए इस कुरान में मिसालें बयान की हैं। फाबा अक्सर उन्नासि इल्ला कुफूरा, लेकिन इसके बावजूद कुछ लोग नाशुक्री किए बगैर नहीं रह सकते।
وہ قالو اور کہتے ہیں لن نؤمن لک حتی تفجر لنا من الارض ینبوعا. اب وہ معجزات کے تقاضے شروع ہو گئے اور کہتے ہیں کہ ہم تم پر اعتماد نہیں کریں گے یہاں تک کہ تو ہمارے لیے زمین میں سے ایک چشمہ جاری کرا دے. یعنی مکہ ایک بے آب و گیا وادی ہے جس میں پانی نہیں ہے. اب تو جب مکے کے اندر پانی دیکھتے ہیں, یہ تو یعنی موجودہ حکومت نے جو بہت سا پیسہ خرچ کر کے وہاں پر پانی جو ہے اس کی فراوانی کی ہے. مکہ وہ نہیں تھا, مکہ وہ نہیں ہے اب جو اس وقت تھا. وہاں پانی نام کی کوئی شاید ہوتی ہی نہیں. تو ذرا احسان کر ہم پر, کام کر دے ہمارا کیونکہ یہاں پر کوئی چشمہ جاری کرا دے. او تکون لک جنتن, یا تم اگر اللہ کے نبی ہو تو کوئی تمہاری ٹور ٹور بھی ہونی چاہیے. او تکون لک جنتن, یا تمہارا کوئی باغ ہو, من نخیل و عنب, کھجوروں اور انگوروں کا, فتفجر الانہار خلالہا تفجیرا, اور پھر تو بہائے اس میں سے نہر چلا کر, پھر لگے نا پتا کہ تم کہ اللہ کا خاص بندہ. او یا تسقط السماء کما زعمت علینا کسفا, یا تو آسمان سے جیسے کہ تو کلیم کرتا ہے آسمان کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے ہم پر گرا دے. او تاتیا باللہ والملائکۃ قبیلا, یا لے آ اللہ کو اور فرشتوں کو ہمارے سامنے. او یکون لک بیت من زخرف, یا تمہارا سونے کا گھر ہو. او ترکا فی السماء, یا تو آسمان میں چڑھے ہماری نظروں کے سامنے. ولن نؤمن لک ولن نؤمن لرقیہ کا, اچھا پھر اچانک جو ہے وہ کوئی بات کہتے تھے پھر فوراً خیال آتا تھا کہ کر کے دکھائی نہ دیں, اور پھر فوراً دوسری اس میں ساتھ جو ہے وہ پچر بھی لگا دیتے تھے. ولن نؤمن لرقیہ کا, اور ہم تمہارے اوپر چڑھنے کو بھی نہیں مانیں گے. حتیٰ تنزل علینا کتابا نقرأہ, یہاں تک کہ تو نازل کرے ہم پر کوئی کتاب جس کو ہم اپنی آنکھوں سے پڑھ سکیں. قل سبحان ربی هل كنت الا بشر رسولا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ ان سے کہہ دو کہ میں کب کلیم کرتا ہوں کہ میرے پاس طاقت ہے کوئی, کب میں نے کہا ہے, پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں کہ میں نے تمہیں کب کہا ہے کہ میں کوئی فرشتہ ہوں, میں نے کب کہا ہے کہ میرے پاس زمین و آسمان کے خزانے ہیں. ان قلت الا هل كنت الا بشر رسولا, کہہ دو کہ اللہ پاک میرا رب پاک ہے اور میں تو صرف ایک انسان ہوں بھیجا ہوا اللہ کی طرف سے. وما منع الناس یؤمنوا اذ جاءهم الهدى, اور کس چیز نے روکا لوگوں کو ایمان لانے سے جب ان کے پاس ہدایت آ گئی. الا ان قالوا ابعث الله بشر رسولا, مگر یہ کہ وہ کہنے لگے کیا اللہ نے کسی آدمی کو رسول بنا کر مبعوث کر دیا ہے. قل کہو لو کان فی الارض ملائکۃ یمشون مطمئنین لنزلنا علیہم من السماء ملکا رسولا, کہو کہ اگر زمین پر فرشتے بستے ہوتے اور زمین پر وہ گھومتے پھرتے ہوتے تو ہم آسمان سے نازل کرتے ان پر کوئی فرشتہ رسول, کیونکہ انسان بستے ہیں لہذا ہم نے انسانوں میں سے رسول مبعوث فرمایا ہے. قل کفا باللہ شہیدا بینی و بینکم, کہو کہ اللہ کافی ہے میرے اور تمہارے درمیان گواہی دینے کے لیے, ثابت کرنے کے لیے بات کو. انہ کان بعبادہ خبیرا بصیرا, یقیناً وہ اپنے بندوں سے خبردار بھی ہے اور انہیں دیکھتا بھی. ومن یهد اللہ فهو المهتد, اور جسے اللہ راستہ دکھائے وہی ہدایت یافتہ ہے. ومن یضلل, اور جسے اللہ تعالیٰ بھٹکا دے, فلن تجد لهم اولیاء من دونہ, تو تم اللہ کے سوا اور کوئی حمایتی نہ پاؤ گے. وناشرهم یوم القیامۃ علی وجوہہم عمیم وبکمم وصما, اور ہم انہیں قیامت کے دن اٹھائیں گے کہ جبکہ وہ منہ کے بل چل رہے ہوں گے, اندھے گونگے اور بہرے ہو کر. مأواہم جہنم, ان کا ٹھکانہ جہنم کی آگ ہوگی. کلما خبت زدناہم سعیرا, اور جب وہ بجھنے لگے گی تو ہم اسے مزید بھڑکا دیں گے. ذالک جزاؤہم, یہ ہوگی ان کی سزا. بانہم کفروا,
इसलिए कि उन्होंने कुफ्र किया भी आयातना हमारी आयात का। वह कालू और कहा आयजा कुन्ना आयजाम अम्बरुफाता कि क्या भला जब हम हड्डियां और चूरा चूरा हो जाएंगे आइना लमबूसूना खलकन जदीदा तो क्या फिर हम नए सिरे से पैदा करके उठाए जाएंगे। अवलम यराओ क्या इन्होंने कभी नहीं देखा कभी गौर नहीं किया अन्नल्लाह अल्लज़ी खलक अस्समावाति वल अर्द के वो अल्लाह जिसने आसमानों और जमीन को पैदा किया कादिरुन अला यखलुक मिसलहुम वो इस पर भी कादिर है कि वो इन जैसे और पैदा कर दे। वजाला लहुम अजलल ला रैब फीहा और उसने उनके लिए एक वक्त मुकर्रर किया है जिसके में जिसमें कोई शुबा नहीं है। फअबज़्ज़ालिमून इल्ला कुफूरा सो नहीं रहा जाता इन काफिरों से इन जालिमों से नाशुक्री किए बगैर। कुल लहु अंतुम तमलिकून खजाइन रहमत रब्बी इज़ल अमसकतुम खशियत अल इन्फाक कहो कि अगर तुम्हारे हाथ में होते मेरे रब की रहमत के खजाने तो जरूर तुम उसको बंद कर लेते इस खतरे से कि कहीं ये खर्च ना हो जाए। वकान अल इंसान कतूरा और इंसान बड़ा तंग दिल है। वलकद आतैना मूसा तिस्रा आयातिन बय्यिनातिन और हमने मूसा को 9 वाज़े निशानियां अता की। फसल बनी इसराइल जाहुम पूछो बनी इसराइल से कि जब फकाल लहू फिरौनु तो उनसे फिरौन ने कहा था इन्नी लाजुन्नु का या मूसा मसहूरा क्या मूसा मुझे तो लगता है कि तुम पर जादू हुआ है। قال لقد علمت حضرت موسی نے جواب میں کہا تھا تمہیں خوب پتہ ہے ما انزل هؤلاء الا رب السماوات والارض بصائر تمہیں خوب پتہ ہے کہ آسمانوں اور زمین کے رب نے انہیں نازل کیا ہے صرف تمہیں سمجھانے کے لیے اور تمہیں تمہاری عبرت کے لیے وانی لاظنک یا فرعون مصبورا اور اے فرعون मेरा गुमान है कि तुम गारत हो गए। ये तुर्की बतुर्की जवाब है नहीं उसने हजरत मूसा को मसहूरा कहा था तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब में उसे मसबूरा कहा है। फरादा अन यस्तफिज़हुम मिनल अर्द फिर चाहा कि बनी इसराइल को चैन न दे उस जमीन में फ़ग़रक़ ना हो वमाहु जमिया तो फिर हमने डबो दिया उसको और उसके तमाम साथियों को। वक़ुलना मिन बादिही लिबनी इसराइला और हमने इसके बाद बनी इसराइल से कहा उस्कुनुल अर्दा आबाद हो जाओ जमीन में फैजा जा आवादुल आखिरत जी ना बेकुम लफीफा फिर जब आखिरत का वादा आएगा तो हम तुम्हें समेट कर ले आएंगे। ये कुरान मजीद का बहुत आम मजमून है अहादीस से इसकी वजाहत जो है वो मिलती है और उसके आसार जो हैं वो भी हमें नजर आते हैं कि रफ्ता रफ्ता यानी पिछली सदी में हिटलर पर यह बात वाज़े हुई कि ये फसादी कौम है और ये दुनिया को तबाही से दोचार करने वाली कौम है और उसने उन्हें एक सबक सिखाया। उसके बाद फिर ये पूरे यूरोप में फैल गए और अमेरिका में ख़ास तौर पर और कनाडा में जाके उन्होंने अपने पांव जमाए और जिसका नक्शा खींचा है अलामा इकबाल ने कि फरंग की रगे जा पंजाई यहूद में है। अभी फिर उन्होंने दूसरा काम ये किया कि चार शोबे जो हैं वो उन्होंने अपने पास रख लिए। एक तो सोशल साइंसेस की टीचिंग जो है वो सारी की सारी उन्होंने अपने हाथ में ली। इकोनॉमी सारी जो थी उसको अपने हाथ में ले लिया। फिर मीडिया जो है उन्होंने अपने कंट्रोल में ले लिया और लॉ आप जाएंगे यूरोप में अमेरिका में ऑस्ट्रेलिया में तो सरसरी तौर पर अंदाजा होगा कि वाह हमारे फैसलाबाद की यूनिवर्सिटी में तो वो बिरादरी सिस्टम जो है वो इतना ज्यादा पक्का है कि वहां अगर एक बिरादरी का कोई प्रोफेसर लगा हुआ है तो दूसरी बिरादरी का कोई आदमी वहां लेक्चर भी नहीं लग सकता और वहां कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं गोरा हो काला हो पाकिस्तानी हो हिंदुस्तानी हो मलेशियन हो
चाइनीज हो, वहां जाकर काम कर रहा है। लेकिन वो कहां, यानी ये जो सर्विसेज हैं, डॉक्टरी क्या है, एक सर्विस है, इंजीनियरिंग क्या है, एक सर्विस है, फिर ये बेसिक साइंसेज, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी का पढ़ाना, ये सर्विसेज हैं। और ये सारी की सारी जो हैं, ये इंसानों को डील नहीं करती, यानी डॉक्टर जो है वो इंसान के जिस्म को डील करता है। लिहाजा अमेरिका में काम करने वाले, यूरोप में काम करने वाले डॉक्टर तो सारी दुनिया के होंगे, लेकिन माहिरीन नफ्सियात जो हैं वो सारी दुनिया के नहीं होंगे, इकोनॉमिस्ट जो हैं वो सारी दुनिया के नहीं होंगे, लॉयर्स जो हैं वो सारी दुनिया के नहीं होंगे। टॉप लॉयर सारे वो कौन मिलेंगे आपको, यहूदी। टॉप इकोनॉमिस्ट कौन मिलेंगे, यहूदी। और यूनिवर्सिटीज के अंदर सोशल साइंसेज के प्रोफेसर, यहां तक इस्लामियात के प्रोफेसर भी यहूदी मिलेंगे आपको। इकोनॉमिक्स पढ़ाने वाले, नफ्सियात पढ़ाने वाले, सोशियोलॉजी पढ़ाने वाले, एंथ्रोपोलॉजी पढ़ाने वाले, सब के सब, पॉलिटिकल साइंस पढ़ाने वाले, सब यहूदी होंगे। और इस तरह उन्होंने पूरा अपना एक सेटअप जो है वो बनाया हुआ है। और बैंकारी का निजाम वो तो है ही उनके हाथ में। रफ्ता रफ्ता दुनिया जो है वो, जैसे हिटलर को पिछली सदी में अंदाजा हो गया, रफ्ता रफ्ता जो है वो फरंग जो है गोरा, उसको भी अंदाजा होगा कि हमारा असल दुश्मन जो है, जिस आज तो उन्होंने मीडिया के जरिए से पोर्ट्रे किया है कि मुसलमान उनका असल दुश्मन है, लेकिन आज नहीं तो कल ये बात आहिस्ता आहिस्ता उन पर खुलेगी। और ऐसा मिजाज उन्होंने बनाया है, अगर आपने कभी सफर किया हो बाहर का, तो आप नई जगह पर गए हैं तो कहीं खिड़की में से बाहर झांकेंगे, कोई इधर उधर नजारा देखेंगे, क्या सीन है। तो ऐसा मिजाज उन्होंने बनाया हुआ है कि वहां कोई अखबार पड़ा हुआ होगा, अखबार में कोई पजल है, अब वो एक अच्छा खासा जो है वो एजेड आदमी जो है वो पजल हल कर रहा होगा, मिजाज बना दिया उन्होंने का, यानी इस दुनिया को देखो ही ना कि दुनिया में हो क्या रहा है। और टीवी की न्यूज पर जो वो दिखाना चाहते हैं, अमेरिकन पब्लिक जो है अभी तो बिलीव करती है उनको। लेकिन एक वक्त आएगा कि उन पर ये राज खुलेगा कि उनके असल दुश्मन कौन है। फिर वो दो काम करेंगे, एक तो उन्होंने बैंकारी के निजाम के जरिए से सारी दुनिया को अपना गुलाम बनाया हुआ है, और ये एक दिन में नहीं हुआ, पूरी एक प्लानिंग है। यानी करेंसी जो थी, एक्चुअल करेंसी वो क्या थी, गोल्ड। उसकी बजाय पहले तो उन्होंने सॉलिड करेंसी जो है वो इंट्रोड्यूस की, और उसके बाद ये नोटों पर ले आए। और अब उन्होंने क्या किया है, नोट भी खत्म हो गए, अब इलेक्ट्रॉनिक करेंसी है। ठीक है, तुम्हें पैसे आ गए, उनका हाँ जी आ गए, तुम्हारी पेमेंट हो गई, उन्हें कहा हो गई। ना पैसे आए ना गए, वो भी खुश हो गया कि मेरे अकाउंट में आ गए, उसने कहा कि मेरे अकाउंट में चले गए। और जब उन्हें दुनिया पहचानेगी तो एकदम जवाब देंगे कि हमारे पास कुछ भी नहीं है। यानी सारे जो बड़े बड़े बैंक हैं वो सारे बैंकरप्सी जो है वो क्लेम करेंगे, और अरबों डॉलर्स जो है वो दुनिया के वो डूब जाएंगे, और ये वहां से भागेंगे। और उसके लिए जो आप आए दिन आप खबरें पढ़ते रहते हैं कि इसराइल में नई बस्तियां तामीर हो रही हैं, वो नई बस्तियां किसके लिए तामीर हो रही हैं, वो आने वाले वक्त के लिए तामीर कर रहे हैं कि जब वो दुनिया पूरी से भागेंगे और वहां आकर पनाह लेंगे। ये कुरान मजीद में यहां पर जिक्र है कि फैजा जा वादुल आखिरत, और जब आखिरत का वादा आएगा, जी ना बिकुम लफीफा, तो हम तुम सबको समेट कर ले आएंगे। लिफाफा कहते ना, ये लफीफ जो है ये मुख्तलिफ चीजों को इकट्ठा करके बंद करके हम क्या करते हैं, समेट देते हैं लिफाफे के अंदर, ये उसी से लफ्ज बना है। तो जी ना बिकुम लफीफा, हम तुम सबको समेट कर ले आएंगे। व बिल हक अंजल ना हो व बिल हक नजल। कुरान मजीद का जिक्र मैं अर्ज किया था ना कि इसमें 11 मरतबा इसी सूरत में आएगा। अब कुरान मजीद की अजमत का बयान हो रहा है बड़े ही अनोखे अंदाज में, वह बिलहक अंजल ना हो व बिल हक नसल। यानी ये वो आयत है जिसका तर्जमा करना शायद मुमकिन ही नहीं है, लेकिन लफ्जी तर्जमा कर देता हूं। और हकी के साथ हमने इसको उतारा है
और हक ही के साथ ही आया है। यानी एम्फेसिस जो है उसकी इंतहा है कि ये कुरान जो है ये सरापा हक है, इस पर जितना बिलीव करो उतना कम है, इसकी सदाकत को जितना तुम पालो उतनी ही कम है। बिलहक अंजल ना हो, हमने हक पर इसको नाजिल किया है हक के साथ और हक ही के साथ ये उतरा है। वमा अरसलना का इल्ला मुबशिरन व नज़ीरा, और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने आपको एक खुशखबरी देने वाला और खबरदार कर देने वाला बनाया है, बनाकर भेजा है। वह कुरआनन फरकनाहु लितक्राहु, और पढ़ने का वजीफा बनाया है हमने इस कुरान को, लितक्राहु अला नास अला मुक्सिन, ताकि जुदा जुदा करके आप इसे लोगों को पढ़कर सुनाएं। वनज़लनाहु तंज़ीला, और हमने इसको आहिस्ता आहिस्ता उतारा है। यानी अगर तौरात के साथ इसका मवाजना करें आप, तो तौरात यक बारगी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तख्तियों की शक्ल में अता हुई थी, यानी जिस पर अल्फाज कंदा थे, लिखे हुए नहीं थे बाकायदा, जैसे रेज्ड वर्ड होते हैं इनके जो नाबीना पढ़ने वाले होते हैं, उनकी किताबें अगर आपने देखी हों तो वो रेज्ड होते हैं, उभरे हुए अल्फाज होते हैं। तो उसी तरह तौरात की तख्तियाँ जो हैं वो उन पर उभरे हुए अल्फाज थे, वो यक बारगी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कोहे तूर पर अता कर दी गई थी। इसके मुकाबले में कुरान कोई 23 साल के अरसे में आहिस्ता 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 रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ है। कुल आमिनु बिही औ ला तुमिनु, कहो तुम इसे मानो या ना मानो। इन्नल्लज़ीना ऊतुल इल्मा मिन क़ब्लिही इज़ा युतला अलैहिम यख़िरूना लिर्ज़क़ानि सुज्जदा, जिन लोगों को इल्म अता हुआ है इससे पहले, जब उनके पास जब उनके सामने ये कुरान पढ़ा जाता है, यख़िरूना लिर्ज़क़ानि सुज्जदा, तो वो सजदियों वो ठोड़ियों के बल सजदे में गिर पड़ते हैं। वयकूलूना, और पुकार उठते हैं, सुभान रब्बिना इनकाना वादु रब्बिना अला मफूला, कि अल्लाह पाक है बेशक हमारे रब का वादा पूरा होने वाला है। वयखिरूना लिलअज़कान यबकून, कुरान मजीद का जो पैगाम है उसमें अहम तरीन खबर जो है वो आखिरत की खबर है, और आखिरत की एक होती है पॉसिबिलिटी, ऐसा हो सकता है। यानी वो जो कुरान मजीद कहता है कि वो अल्लाह जिसने पहली दफ़ा तुम्हें पैदा किया वो फिर भी पैदा कर सकता है, ये एक बात है, लेकिन दूसरी बात कि पैदा करेगा, इसका ताल्लुक जो है वो कुरान मजीद की खबर के साथ है। कुरान मजीद जो अल्लाह का कलाम है, जो हक के साथ आया है, हक के साथ नाजिर किया गया है, वो खबर दे रहा है कि क़यामत आएगी। तो वो लोग कि जो इसे पहचानते हैं वो पुकार उठते हैं कि यकूलूना सुभान रब्बिना इनकाना वादु रब्बिना लमफूला, कि अल्लाह पाक है और बेशक अल्लाह का वादा पूरा होकर रहेगा। वयखिरूना लिलअज़कानी यबकून, और ठोड़ियों के बल गिर पड़ते हैं रोते हुए। वयजीदुहुम खुशुआ, और उनकी आजजी में इजाफा होता है। सजदा कर लीजिए। कुल इदुल्लाह अबिदुर रहमान, कहो अल्लाह को अल्लाह कहकर पुकार लो या रहमान कहकर, अय्यम मा तदू, जो भी कहकर पुकारो। फलहुल अस्माउल हुस्ना, सारे अच्छे नाम उसी के हैं। इसके दो मफहूम हो सकते हैं, एक तो जनरल कि दो नाम ले लिए हैं, अल्लाह कह लो, रहमान कह लो, रहीम कह लो, वदूद कह लो, गफूर कह लो, सारे अच्छे नाम उसी के हैं। दूसरी राय यह है कि अर्रहमान इब्रानी जुबान में अल्लाह के पैरेलल अल्लाह ताला का नाम था, जैसे हर जुबान में अल्लाह के लिए कोई ना कोई नाम है, फारसी में उर्दू में खुदा है, अंग्रेजी में कैपिटल जी वाला गॉड है, यानी एक है स्मॉल जी वाला गॉड। ये क्या है? इसका तर्जमा है कोई इबादत के लायक, और आप देखते हैं कि अंग्रेजी में उसकी जमा भी है और उसकी मुअन्नस भी है, गॉड्स गॉड की जमा है, ये स्मॉल जी वाले गॉड की जमा है, कैपिटल जी वाले गॉड की जमा नहीं है। फिर इसकी मुअन्नस भी है गॉडेस, वो भी स्मॉल जी वाले गॉड की मुअन्नस है, फिर मुअन्नस की जमा भी है गॉडेसेस, लेकिन कैपिटल जी वाला गॉड अंग्रेजी जुबान में सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला ही के लिए बना है, और सिर्फ अल्लाह ताला ही के लिए बोला जा सकता है।
इसी तरह जैसे अरबी में अल्लाह है और इलाह है, इलाहुन क्या है, वो स्मॉल जी वाला गॉड है, वर्दी ऑफ वर्शिप, उसकी जमा भी है आलिहतुन और उसकी मुअन्नस भी है लातुन, लेकिन अल्लाह इसकी ना कोई जमा है ना इसकी मुअन्नस है। और फिर जैसे अल इलाह अरबी जुबान में कोई लफ्ज नहीं है, अरबी जुबान में इलाहुन माबूद और अल इलाह अरबी जुबान का कोई लफ्ज नहीं है, उसकी बजाय लफ्ज है अल्लाह। जैसे अंग्रेजी में डी गॉड कोई एक्सप्रेशन है ही नहीं, या स्मॉल जी वाला गॉड है या डी गॉड की जगह कैपिटल जी वाला गॉड है। तो इसी तरह इब्रानी जुबान में यानी कैपिटल जी वाले गॉड और अल्लाह के पैरेलल इब्रानी में अल्लाह ताला के लिए जो लफ्ज था वो अर-रहमान था। तो अगर आप किसी इंग्लिश अंग्रेजी डिक्शनरी जो स्टैंडर्ड डिक्शनरीज हैं उनमें लफ्ज अल्लाह को मतलब खोल के देखें, मतलब ऑक्सफोर्ड में अल्लाह को कहा हुआ उन्होंने कि गॉड ऑफ द अरब्स, अल्लाह गॉड ऑफ द अरब्स। अब इस तरह अर-रहमान क्या हुआ, गॉड ऑफ द सन्स ऑफ इज़राइल, बनी इसराइल का खुदा। तो यही मौकफ था कुरैश का, उन्हें यानी खिंच चढ़ती थी कि हुजूर कुरान मजीद में रहमान का नाम क्यों आ रहा है, हमारा खुदा तो अल्लाह है, ये बनी इसराइल का खुदा है और कुरान मजीद में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर-रहमान को क्यों सर पे चढ़ा रहे हैं। और ये ताईद होती है एक और बात से भी उनकी कि उन्हें हजरत ईसा अलैहिस्सलाम हजरत मरियम के तज़किरे पर भी बहुत तकलीफ होती थी, इसलिए कि ईसाई तसलीस के कायल थे, गॉड द फादर, जीसस द सन ऑफ गॉड एंड मेरी द मदर ऑफ गॉड सन, ये तसलीस है ईसाइयों की, तीन खुदा। तो उनका ख्याल ये था कि हजरत ईसा और हजरत मरियम सलामुन अलैहिमा ये बनी इसराइल के खुदा हैं, इनको तुम बड़ा सर पे चढ़ाते हो। कुरान मजीद तो जो तारीफ करता है, इंशाल्लाह आज ही हम सूरह मरियम की आयात पढ़ेंगे, हजरत मरियम को कुरान मजीद में जो मकाम अल्लाह ताला ने अता फरमाया है। बाकी सब बातों को छोड़ दें, दो सूरतें हजरत मरियम के नाम पर आई है कुरान मजीद में, सूरह मरियम कोई शक ही नहीं, आले इमरान, इमरान कौन थे, हजरत मरियम सलामुन अलैहा के वालिद, तो आले इमरान कौन है, हजरत मरियम हजरत ईसा। तो दो सूरतें उनकी तरफ मंसूब हुई, कुरान मजीद तो उन्हें बहुत ऊंचा मकाम देता है, इस पर भी उन्हें तकलीफ होती थी, हमारे खुदाओं की नफी करते हो, उस लोग कहते हो कि एक खुदा है अल्लाह है बाकी इनकी कोई हैसियत नहीं है, और बनी इसराइल के खुदाओं की बड़ी तारीफ करते हो। तो उसी में आप देखेंगे तो ज्यादा ये बात जो है आपको समझ में आएगी कि कुल इदुल्लाह अबिदुर रहमान, कि अल्लाह कहकर पुकार लो या अर-रहमान कहकर पुकार लो, अय्यम मा तदू, जैसे भी तुम पुकारोगे जिस नाम से भी पुकारोगे, फलहुल अस्माउल हुस्ना, तो सारे अच्छे नाम तो उसी के हैं, वला तजहर बिसलातिका वला तुखाफित बिहा, और ना तो अपनी आवाज को ऊंचा कर अपनी नमाज में, वला तुखाफित बिहा, और ना ही बिल्कुल ही दिल में पढ़, वबतगी बैना ज़ालिका सबीला, बल्कि उसके बैन बैन राह इख्तियार कर। और आपको मालूम होना चाहिए कि दिल में अगर आप नमाज पढ़ेंगे कि आप जबान और होंठ को बिल्कुल हरकत नहीं देंगे तो आपकी नमाज अदा नहीं होगी, यानी अल्फाज की अदायगी जो है, यानी खा आवाज पैदा ना भी हो, अव्वल तो इतनी आवाज होनी चाहिए कि इंसान खुद सुन सके, लेकिन अगर आप बाजमात नमाज पढ़ रहे हैं और थोड़ा सा आप ऊंचा बोलते हैं तो साथ वाला नमाजी डिस्टर्ब होता है, तो भी यानी अहले इल्म के नज़दीक होंठ का हिलना जो है वो ज़रूरी है, यानी प्रोनाउंस करना इन अल्फाज को। एक है आपने दिल में जल्दी से वो गुजार ली वो आयात अपने दिल में से, वो क़िरात शुमार नहीं होती। वबतगी बैना ज़ालिका सबीला, बल्कि उसके बैन बैन राह इख्तियार करो, वक़ुल अल्हम्दुलिल्लाहि अल्लज़ी लम यत्तख़िज़ वलदा, और कहो ऐलान करो कि सारी हम्द उस अल्लाह के लिए है कि जिसने किसी को बेटा नहीं बनाया, वलम यकुल्लहु शरीकुन फिल मुल्क, और न ही उसकी सल्तनत में कोई उसका शरीक है। अल्लाह ताला का तसव्वुर आम तौर पर कयास किया गया है बादशाहों पर, बादशाहों की हुकूमतें उनके जागीरदारों पर कायम होती थी, फ्यूडल लॉर्ड्स पर। जैसे आज हमारी हुकूमत जो है वो कैसे खड़ी होती है,
मिलिट्री और पैरा मिलिट्री फोर्सेस के सर पे खड़ी होती है, तो वो अपनी जगह सदर वजीर आजम कोई हैसियत नहीं रखते। अगर फौज जो है वो आज पीछे से हट जाए तो दिन में तारे नजर आ जाएं फौज को, हमारी हुकूमत को, क्यों कि वो फौज के सर पे खड़ी है। तो अल्लाह ताला जो है वो खुद हाकिम है। लम यकुल लहू शरीकुन फिल मुल्क, उसकी बादशाही में कोई उसका शरीक नहीं है। वलम यकुल लहू वलीयुन मिनद्दुल, और उसका कोई दोस्त उसकी कमजोरी की वजह से नहीं है। यानी हम दोस्तियां और ताल्लुकात बनाते हैं किस लिए? कल नुकाम आएंगे। अल्लाह ताला की कोई कमजोरी नहीं है, उसके दोस्त हैं, उसके वली हैं, औलियाउल्लाह हैं, लेकिन आउट ऑफ वीकनेस नहीं है। वलम यकुल लहू वली मिनज़ुल, और ना ही उसका कोई वली है उसकी कमजोरी की वजह से। वकब्बिर हो तकबीरा, और अल्लाह को बड़ा करो जैसा कि उसको बड़ा करने का हक है। बारकल्लाहु ली वलकुम फिल कुरान अल अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्र हकीम।